हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर चैनल। जैसा कि हमारे को सर्दी खांसी हो जाती है, कफ़ उससे हो जाता है और सूखी खांसी भी हो जाती है और वह कफ़ हमारा निकलने का नाम नहीं लेता और हम बहुत तरह तरह की दवाइयाँ लेते हैं जो हमारे को काफ़ी महंगी भी पड़ती हैं और हमारा स्वास्थ्य भी उनसे अच्छा नहीं रहता है। तो उसके लिए हम क्या करना चाहिए? यदि आपको कॉमन कोल्ड है, सर्दी है, तो आप अदरक का रस 1 चम्मच, आधा चम्मच उसमें तुलसी का रस, दोनों को मिलाएं और उसको 2 से 3 टाइम ले लें। यह आप छोटे बच्चे को भी दे सकते हैं, बड़ों को भी दे सकते हैं, सभी को दे सकते हैं। जब आपकी सर्दी रुक जाए तो आप उसको बंद कर दें। यह सर्दी के लिए, जैसे आपको सर्दी हो आप ये ले सकते हैं। उसके बाद में यदि आपको बहुत तेज़ सर्दी हो गई है और ज़्यादा हो गया है तो आप जायफल होता है, नटमग्स, उसका पाउडर लें। आधा चम्मच जायफल का पाउडर, 1 चम्मच शहद, तो थोड़ा सा मतलब आधे 1/4 चम्मच जायफल का पाउडर और 1 चम्मच शहद बच्चों को दें और बच्चों को आप 2 से 3 बार दें। 2 बार में ही बच्चा ठीक हो जाएगा। आप बड़े भी उसको ले सकते हैं। तो जायफल अपने घर में मंगा के आप ज़रूर रखें। सर्दी खांसी के लिए वह बहुत फ़ायदा करता है। बहुत महंगा भी नहीं आता है, एक छोटा सा मैंने पहले की वीडियो में दिखाया हुआ है, तो वह आपको बहुत फ़ायदा करेगा। इसके अलावा क्योंकि सर्दी होती है, नाक बंद हो जाता है, सिर दर्द होता है, तो ऐसे में ये सब चीज़ काम में आएंगी आपको। हेडेक हो जाता है, नाक टपकने लगता है, तो यह वाला उपाय करें। अब यदि आपको बहुत तेज़ बलगमी खांसी आ गई है और वह नाम नहीं ले रही है ठीक होने का, तो आप क्या करेंगे? तो उसके लिए आप एक काढ़ा बना लें। काढ़ा मतलब जूस, उसको मिक्स करके आप पी लें। 4 चीज़ हैं उसमें। एक तो जिंजर जूस ले लें, 1 टेबल स्पून हनी ले लें, शहद ले लें, अदरक का रस, शहद, फिर 5 से 7 तुलसी की पत्तियों का रस, वह ले लें आप। 3 चीज़ हो गई। अब चौथा उसमें डाल लें आप गिलोय सत्व, वो बाज़ार से मिल जाता है, वह 1/4 टेबल टीस्पून आप उसमें डाल लें, मतलब अमृता सत्व भी जिसको बोलते हैं। इन चारों को आप पानी के साथ ले लें, तो इससे आपको सर्दी खांसी, सूखी खांसी में भी आराम मिलेगा। तो आप अपनी खांसी को इस टाइप से ठीक कर सकते हैं, क्योंकि जिंजर भी हमारे शरीर में गला खांसी में आराम देती है, सर्दी ठीक करती है। और ये हमारे जो तुलसी है वह हमारी इम्यूनिटी बढ़ाती है। गिलोय सत्व हमारे को ठीक रखता है सर्दी खांसी से। और फिर हनी है, हनी कफ में बहुत अच्छा होता है, वह हमारे एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल होता है। इसी टाइप से तुलसी भी यही काम करती हैं। तो यह चारों मिलके बहुत ही अच्छा हमारे को रिज़ल्ट देती हैं। तो थैंक यू वेरी मच। यदि आप न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन प्रेस करें और ताकि आपको आने वाली वीडियो मिल सके। आपको इन सब से फ़ायदा ज़रूर होगा। आप ज़रूर करके देखें, फ़ायदा आपको ज़रूर मिलेगा। और खाने में आप गर्म चीज़ों का प्रयोग करें, ठंडी चीज़ों का प्रयोग बंद कर दें थोड़े दिन तक, ताकि आप बीमार ना हो और फिर खाली आप जो बीमार हैं उसी की आपको दवा चले और उसी से आप ठीक होएं। तो आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। आपके सवाल सुझाव कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। थैंक यू वेरी मच।